हेलो एकांशु, कैसा है? हाँ, मैं बढ़िया। तू सुना, आज इतनी सुबह सुबह कैसे कॉल कर लिया? बस यार, ऐसे ही आ गई याद तेरी। और नाश्ता कर लिया? अभी कहाँ, अभी तो मैं सो के उठी हूँ। तू बता, तू क्या कर रहा है? मैं कुछ नहीं यार, बस वही असाइनमेंट करना था यार। कल लास्ट डेट है ना। अरे हाँ यार, मैंने एक्चुअली तुझे ना इसलिए कॉल किया था यार। तुझे हम्म। याद है मैंने तुझे अपनी एक फ्रेंड के बारे में बताया था? कौन सी फ्रेंड? अरे मेरी बेस्ट फ्रेंड आयुषी। तेरी बेस्ट फ्रेंड तो कश्मीरा थी। अरे यार, वो मेरी दूसरी बेस्ट फ्रेंड है। अभी तो बताया था तेरे को कुछ दिन पहले आयुषी के अच्छा बारे ठीक है, में। अच्छा अच्छा, क्या हुआ उसको बता। अरे यार, उसका ना आज बर्थडे है। अच्छा तो? मुझे उसकी यार आज बर्थडे पार्टी में जाना है। तो मैं अच्छा बोल रही थी कि तू अपने साथ साथ मेरा भी एक असाइनमेंट कर दे प्लीज। यार, तू कैसी बातें कर रही है यार? मतलब एक असाइनमेंट तेरे को पता है ना कितना लंबा है? मैं दो दो कहाँ से बनाऊंगा? पूरी रात भी जाग जाऊंगा तब भी नहीं बना पाऊंगा। तेरे को पता है ना यार, मैं 3 रातों से वैसे ही नहीं सो पा रहा हूँ, एडिटिंग में लगा हुआ था। अरे यार, तू इतनी छोटी सी बात पे गुस्सा क्यों हो रहा है यार? अब एकदम से यार, अब उसका बर्थडे था। अब यार उसने पार्टी होस्ट करी। अब तू समझ ना कि मुझे उसकी पार्टी में जाना है। अब उसने ऐसे बोला है कि अब तक तू नहीं आएगी, मैं केक नहीं यार काटूंगी। लेकिन तू यार थोड़ा एडजस्ट कर लेना यार, ऐसे मत कर प्लीज। यार हर बार मैं ही तो एडजस्ट करता हूँ यार। बाबू थोड़ा सा तो रही हो। यार मम्मी वहां पे बैठ जाओ यार, मैं काम कर रहा हूँ। बाबू मेरे को यहाँ टेक लगा के बैठनी है। प्लीज थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। यार मम्मी मैं प्लीज काम। प्लीज प्लीज थोड़ा सा उधर हो जा बस। यार बैठो यार, आप ही बैठो। ओहो, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? अच्छा ले गरम गरम चाय पी। यार मम्मी, आपको ये सुडू सुडू करके चाय पीना जरूरी है क्या यार? बिना आवाज के चाय नहीं पी सकते? काम कर रहा हूँ यार मैं। बाबू गरम है और कैसे पीऊं? ऐसे पियो। जलवा लिया मुंह, पता चल गया। हाँ तो थोड़ी ठंडी करके पी लो ना। देख बाबू, मुझे मेरी चाय गरम गरम पीना पसंद है। अगर मैं इसे गरम गरम इंजॉय कर सकती हूँ छोटी सी आवाज के साथ, तो ठंडी और बेस्वाद करके क्यों पीऊं? तू मुझसे प्यार नहीं करता क्या? थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। यार कैसी बातें कर रहे हो यार मम्मी? मैं करता तो हूँ प्यार आपसे, क्योंकि प्यार का मतलब ये थोड़ी ना है कि एक ही एक बंदा एडजस्ट करता रहेगा। क्या? अब बार बार मुंह थोड़ी ना जलवाऊंगा।